रिम हज़रत रहमतुल्लाह अत्तार्ल बहुत बड़े बुजुर्ग गुजरे हैं ये अपने ज़माने के एक बहुत बड़े आलिम थे इन्होंने इलम हासिल किया फिर दरस व तदरीस का सिलसिला शुरू किया उसके बाद फिर ये इस माहौल से अलग होकर दमश्क के बाज़ार में इनका बहुत बड़ा कारोबार था अतर की एक बहुत बड़ी दुकान इन्होंने खोली एक मरतबा वो अतर के दुकान पर बैठे हुए थे कि अपने दुनियादारी में मसरूफ़ थे कि इतने में एक फकीर आया जो अल्लाह के नाम पर सवाल कर रहा था सवाली जो है वो उसके दरवाज़े पर आया दूसरे फ़कीर इस तरह मांगते हैं कि अल्लाह के नाम पर दे दो मेरी ज़रूरत को पूरा करो लेकिन ये फ़कीर थोड़ा मुख्तलिफ था वो दरवाजे पर आकर जो है अल्लाह हो अल्लाह हो इस तरह ज़िक्र करने लगा और इस तरह मुतव करके जो है ना सवाल पेश करने लगा तो हज़रत फरीदुद्दीन जो है वो अपने दुनियादारी में मसरूफ थे लोगों के साथ गुफ्तु कर रहे थे गाहक वहाँ पर मौजूद थे तो आपने जो है ना उस फ़कीर की तरफ कोई तोह नहीं दी फ़कीर काफ़ी देर तक अल्लाह अल्लाह करता रहा लेकिन हज़रत साहब ने उसकी तरफ कोई तोज्जा नहीं की काफ़ी देर गुजरने के बाद फ़कीर ने अपने मुँह से कहा कि ये दुनियादार मरेंगे कैसे जब ये बात कही तो हजरत फरीदुद्दीन ने जब इस बात को सुना तो आप चूंकि आलिम थे और आलिम जो होता है वो मंतकी होता है और हाज़र जहीन और हाजर जवाब होता है तो आपने उस फकीर को कहा कि जिस तरह तुम मरोगे इस तरह हम भी मरेंगे जिस तरह दीगर लोग मरते हैं इस तरह हम दुनियादार भी मरेंगे तो मरने में अलग क्या है ना तो वो फकीर कहने लगा हज़र साहब क्या जिस तरह मैं मरूंगा इस तरह तुम मर सकते हो तो उसने कहा हाँ जिस दिन तेरे ऊपर मौत आएगी तू भी चला जाएगा मेरे ऊपर मौत आएगी तो मैं भी अल्लाह के हाँ चला जाऊंगा इस दुनिया से कोश करके इसमें अलग क्या है तो फ़कीर ने कहा कि फिर ज़रा ठहरीए अब फ़कीर ने क्या किया उस दरवाजे के सामने गली के अंदर दमश्क का बहुत बड़ा बाजार जिसमें यह दुकान थी उस दुकान के सामने वो लेट गया और अपने ऊपर कपड़ा डाल दिया कपड़ा डालने के बाद एक मरतबा जो है कपड़ा उठा कर कहा कि ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह अल्लाह के जो फ़कीर होते हैं वो इस तरह मरते हैं अब उसने कलमा पड़ा और कपड़ा अपने मुंह पे डाल दिया अब फरीदुद्दीन और दीगर लोग देख रहे थे कि ये क्या तमाशा कर रहा है लोग समझ रहे थे कि ये दीवाना है मस्ताना है इसलिए इस तरह तमाशा कर रहा है तो वो लेट गया काफी देर गुजरी लोगों को तजस हुआ तो हजरत फरीदुद्दीन ने कहा कि जरा इसको देखो तो सही क्या कर रहा है लेकिन जब लोगों ने इसको हाथ लगाया तो वाकई वो मर चुका था हजरत फरीदुद्दीन अत्तार के ऊपर इस बात का इतना गहरा असर हुआ कि आप सोचने लगे कि यह फ़कीर यकीनन अल्लाह की तरफ से मुझे आज़माने के लिए आया था और इसकी मौत यहीं पर पूरी होनी थी लेकिन मेरे लिए ये सबक था कि इसकी बात बिल्कुल सही थी कि दुनियादारों के लिए मरना बड़ा मुश्किल है ज़ाहिर है जो दुनियादारी में मसरूफ़ हैं दुनिया में दुनिया की मोहब्बत और कारोबार में मुश्तरक हैं उनके लिए दुनिया छोड़ना बहुत मुश्किल है बाकी फ़कीर जिसके पास दुनिया का कोई सामान और मता नहीं होता उसके लिए इस दुनिया से जाना बड़ा आसान होगा और उसकी रूह जब निकलेगी तो उसको कोई परेशानी नहीं होगी कि पीछे दुनिया है दौलत है मता है औलाद है सामान है नेमतें हैं तो ये फ़कीर ने इस बात की तरफ इशारा किया है कि ए फरीदुद्दीन तुम दीनदार थे अब दुनिया में इस तरह मस्तरक हो गए कि तुमने आखरत को बुला दिया है तो हज़रत फरीदुद्दीन अत्तार के ऊपर इस बात का इतना गहरा असर हुआ कि आपने उसी वक़्त अपने इस दुकान को छोड़ा और इसी तरह आप जो है ना बाकी ज़िंदगी आपने फ़कीरी में गुजारी बस इतना हासिल करते थे जिससे पेट पल सकता था गुजर सफर होता बाकी आप दीन को जो ना आपने वक्त दिया और अल्लाह का जिक्र किया और आप जलालुद्दीन रूमी रहमत की आपने शागिद अख्तियार की उनके मुरीद बने और फिर आपका वो नाम आपने कमाया कि आपने एक तस्कराऊलिया के नाम पर एक किताब भी लिखी है और बहुत बड़े आप बुजुर्ग गुजरे हैं कि बाद में आपने मुजाहिदा किया दुनिया को तरक किया और ज़हद को अख्तियार किया और आज भी हजरत रहमतुल्लाह रहमत का नाम जो है रहती दुनिया तक कायम और दायम है